10,000 का मैं इंजेक्शन लगाया यहाँ पे, फिर भी मेरा काम नहीं हुआ। আমার যেটা ট্রিটমেন্ট পাইছি স্যারের কাছ থেকে এটা আমি বহুত ভালো ট্রিটমেন্ট পাইছি, ওই কারণে সার্জারি না গিয়ে আমার একদম প্রোগ্রাম সার্জারি যেতাম, কিন্তু কোনো লাস্ট ওটা করিয়া হয় না ডাইরেক্ট ডিগ্রিম গ্যাস সার্জারি করতাম। ইনকন করা দেখিয়া তো এখন बहुत आराम पाई से हमको पूरा 100% अच्छा हो गया। कहाँ से आए हैं? करीमगंज डिस्ट्रिक्ट। करीमगंज से आए। ये कमर पे दर्द था, उसी वजह से मेरा जो पैर का नीचे का नर्व गया है, वही नर्व पे वो दर्द होता है चलने में। घूम के उठ जाइए। लूज। वॉक करना है, चलना है। अभी कैसा है आपका? अभी हमको पूरा 100% अच्छा हो गया। 3 साल से इतना जगह घूमा है मैं। मिजोरम तो पहले ही है, हम उधर उधर रहता है, वहाँ पूरा कर दिया 1 साल। फिर सिलचर, करीमगंज, फिर आया जेडएमसी और एक हॉस्पिटल प्राइवेट, उसका बाद निगरीम, शिलोंग, जितना घूमा 10,000 का मैं इंजेक्शन लगाया यहाँ पे दर्द के लिए। एक इंजेक्शन का दाम 10,000 लगा दिया इधर वो रीढ़ का हड्डी का बीच में। अच्छा। फिर भी मेरा काम नहीं हुआ है। इलाज करके देगा, अगर होगा नहीं तो सर्जरी में जाएगा। वही सोच के मैंने सर्जरी में जाने का सोच लिया था, लेकिन यही हम लास्ट कोशिश कर देगा वो बोल के इधर आया। आने के बाद सर ने जो ट्रीटमेंट दिया है मेरे को बहुत खुश है, क्योंकि 4 साल में इतना मैं खड़ा नहीं हो पाता था, इतना चल नहीं सकता था। दूसरा को भी मैं वही बनना चाहूँगा, जो ऐसा अगर प्रॉब्लम होगा तो मेरा खास करके मेरा डिस्ट्रिक्ट तो करीमगंज है, वहाँ से कोई देखेगा हमको तो मैं बांगा का आदमी हूँ, करीमगंज डिस्ट्रिक्ट है मेरा, वहाँ से ज़रूर इधर आइएगा, सर को उधर अच्छा होगा, वो फिर मैं गारंटी दे रहा हूँ।